अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है जी? ठीक है, खैरियत है जी, सब ठीक ठाक हैं दोस्त जी। दोस्तों, आज हम आपके साथ हाजिर हुए हैं एक नई वीडियो के साथ। सुजुकी एवरी गाड़ी है, उसके दो कोड आ रहे हैं, P0300 और P0302। तो आए उसको चेक करते हैं। मैं आपको गाड़ी भी दिखाता हूँ, स्कैन भी करता हूँ कि ये गाड़ी खड़ी है इरशाद ऑटो वर्कशॉप सुजुकी एवरी। अब हम गाड़ी के अंदर बैठते हैं जी। जी दोस्तों, ये जी सुजुकी एवरी आपके सामने इंजन स्टार्ट है, चेक इंजन वार्निंग लाइट ऑन है। ठीक है जी, आप चेक कर सकते हैं। और हमने इसको स्कैन किया है और ये दो DTC डाटा ट्रबल कोड शो हुए हैं, P0300 और P0302 यानी 302। और इंजन में आपको चेक करवा देता हूँ। दोस्तों, आप लोगों के तावन का बहुत शुक्रिया, आप तावन करते हैं तो आपकी इस काविश से हमने भी आगे बढ़ना है। तो वीडियो को कोशिश किया करें कि आप अगर पूरा देखें तो आपके बहुत ज़्यादा फ़ायदे में जाएगा। सम टाइम ऐसा कोई आप स्किप कर देते हैं और ऐसा कोई पॉइंट होता है जो कि वीडियो के अंदर हमने रखा होता है और वो आपसे मिस हो जाता है। तो इसको पूरा देखें ताकि आपको भी इससे फ़ायदा हासिल हो, और आपका तावन भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। बहुत शुक्रिया दोस्तों। ये देख सकते हैं आप, गाड़ी स्टार्ट है। ठीक है जी। तो हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल इरशाद ऑटो को भी लाइक एंड सब्सक्राइब करें। तो आए चेक करते हैं गाड़ी को। जी दोस्तों, हाजिर हैं एक नए केस के साथ, DTC जो है P0300 और P0302 के साथ। और ये देखें जी, इंजन बिल्कुल स्टेबल खड़ा है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, और अभी हम इसका डेमो भी लेंगे, तो कंटिन्यू रखिएगा। ये देखें, ये गाड़ी अब क्या कर रही है कि गाड़ी मिसिंग में इंजन चला जाता है। तो क्लाइंट का कहना ये है कि हमने प्लग वगैरह भी, कॉइल वगैरह भी करनी है, खुद से ये कभी मिसिंग में चला जाता है और खुद से कभी गाड़ी ठीक हो जाती है। ठीक है जी। तो ये इसका मुझे जो लगता है वायरिंग का फॉल्ट है। अभी मैं आपको डेमो टेस्ट करवाता हूँ। जैसे कि P0302 कोड था, तो अब हम इसकी वायरिंग को हिला रहे हैं, तो ये इंजन ने थरथराना शुरू कर दिया, वाइब्रेशन शुरू कर दी है। ठीक है जी। ये देखें ज़रा, ये इंजेक्टर्स की वायरिंग ये मैं हिला रहा हूँ और गाड़ी वाइब्रेशन पे चली जाती है, इंजन मिसिंग पे चला जाता है और इंजन गाड़ी जो है वो अपना कोड ले लेती है। ठीक है जी। ये देखें, ये इंजन हिलता हुआ आपको नज़र आ रहा होगा। अब जब मैं इसको हाथ लगाता हूँ तो वो, अब होता क्या है कि इसमें जो है 1 नंबर और 2 नंबर सिलेंडर जो हैं वो मिसिंग में चले जाते हैं। तो मेरे भाई, इसमें मुझे लगता है कि कुछ बड़ा फॉल्ट नहीं है, सिर्फ ये देखें ना, अभी ये इंजन स्टिल मिसिंग में चला गया। ठीक है, ये 2 नंबर ने बिल्कुल काम छोड़ दिया। मैंने सिर्फ इंजेक्टर की जो वायरिंग है उसके ऊपर हाथ रखा है। तो प्लीज़, अगर इस तरह का कोई केस आए तो ये इंजेक्टर की जो वायरिंग है इसको आप चेक एंड सेट ज़रूर कर लें। ज़्यादातर जो मेरे भाई इसमें होता है वो, इसकी जो वायरिंग है वो लूज़ हो जाती है। पिन्ने जो हैं उनको खोलें, साफ़ करें और रीटाइट करें। तो इंशाल्लाह मैं अभी इसको सेट करने वाला हूँ, फिर दोबारा मैं आपको वायरिंग हिला के दिखा दूँगा, आप खुद चेक कर लीजिएगा। ठीक है जी। अभी आप दोबारा एक दफ़ा डेमो लें कि ये मैं इसको वायरिंग को थोड़ा सा कहीं से हिलाता हूँ। ये देखें ज़रा, इंजन फ़ौरन वहीं पे सर मारना शुरू कर देता है। ठीक है जी। तो होता क्या है कि इसकी पिनों के अंदर इंजेक्टर जो ग्रिप हैं, कनेक्टर, वो लूज़ हो जाते हैं। ठीक है जी, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। क्योंकि ज़रा मेरा हाथ भी हिल रहा है और गाड़ी में बैठा हूँ, कैमरा भी हिल रहा है। वो प्रॉपर आपको नज़र नहीं आएगा। ये अब इंजन रेस हो गया। तो आपके पास भी कोई ऐसा केस आ जाता है तो आपने उसके प्लग वगैरह और बाकी चीज़ों के साथ साथ लाजमी तौर पर
ये चेक करना है, ठीक है जी। अभी ये देखिए मैंने ग्रिप उतारी थी और कंप्यूटर की लाइट जो है वो फ्लैश करना शुरू हो गई, ठीक है जी। 2 नंबर इंजेक्टर की, तो कंप्यूटर फाइल से फंक्शन में चला गया। तो अब हम इसको ठीक करते हैं और मैं अब गाड़ी को ऑफ़ करने लगा हूँ और उसके बाद हम वायरिंग को रीसेट करेंगे और फिर दोबारा गाड़ी क्लियर करके चेक करेंगे। जी दोस्तों, ये देखें ये सुजुकी एवरी जी। अब ये इसका इग्निशन स्विच मैंने ऑन किया हुआ है, डीटीसी वगैरह मैंने क्लियर कर लिया है स्कैनर से। ये देखें ये अब आ रहा है जी नो डीटीसी, ठीक है जी। और ये चेक इंजन लाइट और इग्निशन स्विच ऑन है, इंजन अभी बंद है। अब मैं इसको स्टार्ट करने लगा हूँ, तो हमारे साथ जुड़े रहें जी। माशाल्लाह जी गाड़ी स्टार्ट हो गई है और ये डैश में लाइट मैं आपको चेक करवा रहा हूँ जी, क्लियर है, ठीक है जी। सारा चेक इंजन वगैरह ऑफ हो गया, तो हमारी गाड़ी माशाल्लाह क्लियर हो गई है। अब हमने इसकी वायरिंग को रीसेट कर लिया है, ठीक है जी। तो अब हम इसको हिलाएंगे भी, तो ये अपनी जगह पे फ़िलहाल बेहतरीन खड़ी है और इसमें से वो ट्रबल जो आ रहा था कोड वो इंशाल्लाह रिमूव हो गया है। तो आप दोस्तों के ताउन का बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह। इरशाद ऑटो हमेशा उमा वक्त आपके शुक्रगुज़ार जी। खुदा हाफिज़।